नमस्कार। दूध जन्म से ही दुनिया भर के मनुष्यों के लिए एक महत्वपूर्ण भोजन है। इसलिए दूध के गुण और शरीर में इसका उपयोग दुनिया भर में अलग अलग तरीकों से व्यक्त किया जाता है। भारत में भी दूध का उपयोग बड़ी मात्रा में किया जाता है और इसके उत्पादन के लिए काफ़ी प्रयास किए जाते हैं। भारतीय दर्शन पर आधारित आयुर्वेद में दूध के बारे में कई प्रकार के स्वास्थ्य संबंधी जानकारी दी गई है। 8 प्रकार के दूध का वर्णन किए गए हैं और इसके अलग अलग गुण बताए गए हैं। आमतौर पर इन सभी 8 प्रकार के दूध में दूध के सभी गुण पाए जाते हैं, लेकिन उन विभिन्न प्रकार के दूध में कुछ अन्य अलग अलग गुण भी होते हैं। हजारों साल पहले किए गए इस शोध को आयुर्वेद के ग्रंथों में आयुर्वेद द्वारा व्यक्त किया गया है। इनमें से बकरी का दूध शरीर के लिए आश्चर्यजनक रूप से उपयोगी है और इसलिए आज हम इस वीडियो में ऐसी जानकारी देखने जा रहे हैं जो हमारे लिए बहुत उपयोगी है। सभी जानवरों के दूध के कुछ सामान्य गुण होते हैं। यह इन सभी प्रकार के दूध में मौजूद होते हैं, लेकिन उस प्राणी के विभिन्न नस्लों के दूध के कुछ अलग गुण होते हैं। इस बकरी के दूध में भी निश्चित रूप से यह देखा जा सकता है। पहला सवाल यह है कि क्या बकरी का दूध उपलब्ध हो सकता है? इसका उत्तर है हाँ। यह निश्चित रूप से हमें बहुत कम प्रयास से उपलब्ध हो सकता है। बकरियां शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में पाली जाती है। शहरी क्षेत्रों में आपको बकरियां पालने वाले परिवार जरूर मिल जाएंगे। यदि आप उनसे अनुरोध करें तो बकरी का दूध उनसे जब चाहे उपलब्ध हो सकता है, इसलिए उपलब्धता का प्रश्न ही नहीं उठता। यदि आप इसके गुणों का उपयोग करना चाहते हैं तो इसकी उपलब्धता आसानी से की जा सकती है। बकरी का दूध पचने में बहुत आसान होता है। इसके पाचन में कोई समस्या नहीं होती। इसका एक कारण है, बकरी के आहार में हमेशा कसैले पत्ते, थोड़े कड़वे और तीखे पत्ते शामिल होते हैं। यह बकरी का मुख्य भोजन है और इसका प्रभाव स्वतः ही उस दूध पर भी पड़ता है। इसलिए बकरी के दूध के गुण भिन्न होते हैं। बकरी को एक और विशेषता है कि गुदद्वार से जो मल बाहर पड़ता है उस मल को लेंडी के रूप में जाना जाता है और यह हमेशा गाढ़ा और खड़े जैसा होता है। ये कभी पतला नहीं होता। हालांकि अन्य जानवरों में ऐसा मल पतला हो सकता है। ये विकार का भी एक हिस्सा भी हो सकता है, लेकिन बकरियों के मामले में ऐसा कभी नहीं होता और इसलिए हम इसका उपयोग विभिन्न बीमारियों में कर सकते हैं। कुछ बच्चों और कुछ वयस्कों को भी बिना बंधे हुए ढीले मल की समस्या होती है। कुछ मामलों में ऐसा होता है या उन्हें इसकी आदत हो जाती है। ऐसे में शरीर में कई तरह की समस्याएं पैदा हो सकती है। अगर इसमें बकरी के दूध का इस्तेमाल किया जाए तो मल गाढ़ा और बंधनकारी हो जाता है। इसलिए ऐसे लक्षण होने पर अगर उस व्यक्ति का उन बच्चों को बकरी का दूध दिया जाए तो मल बंधा हुआ हो जाता है और चूंकि यह पचने में आसान होता है, इसलिए इसकी कोई समस्या नहीं होती। खासकर गृहिणी या संग्रहणी नामक विकार में बकरी का दूध कई बार लेने से फायदा होता है। इसे हर दिन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे जब चाहे ले सकते हैं। बकरी का दूध उन सभी बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद है जिन्हें पतले मल प्रवृत्ति होती है। अगर शरीर के किसी हिस्से से खून निकल रहा है तो बकरी का दूध उसके लिए सबसे अच्छा है।
कभी कभी दस्त होने पर हम दूसरे इलाज करते हैं, लेकिन साथ ही अगर बकरी के दूध का इस्तेमाल दूसरे दूध से ज़्यादा किया जाए तो ये ज़्यादा फायदेमंद होता है। यह दस्त को कम करने और बीमारी को ठीक करने में मदद कर सकता है। बुखार होने पर हम हमेशा लंघन या उपवास रखते हैं, यानी कुछ भी नहीं खाते, चाय वगैरह लेते हैं। ऐसे में अगर बुखार में बकरी का दूध लिया जाए तो उसके परिणाम जरूर बेहतर हो सकते हैं। अगर खांसी हो और उसमें कफ की मात्रा ज़्यादा हो तो कफ भी नष्ट हो सकता है, शरीर को पोषण भी मिल सकता है। ये सच है कि बकरी के दूध का स्वाद आम दूध जैसा नहीं होता, लेकिन यह एक अच्छी औषधि है और इसे उपलब्ध कराया जा सकता है, इसलिए इसका इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। धन्यवाद।